Hello everyone, this is Apeksha and I welcome you all to my channel English Parchala. In this video, I will discuss about 100 most important questions related to Jane Austen's famous novel Pride and Prejudice. So let's start. Question number 1. Where do Darcy and Elizabeth first meet? Darcy and Elizabeth first time kahan milte hain? Friends, wo ek local ball dance party hui thi Meriton mein, wahan milte hain. Where is Elizabeth when Darcy first proposes to her? Elizabeth उस समय कहाँ होती है जब Darcy ने उसको first time propose किया था. तो friends वो अपनी Elizabeth जो थी वो अपनी friend Charlotte Lucas के घर Kent में होती हैं. Which of the following is revealed in Darcy's letter to Elizabeth? Darcy के letter से Elizabeth को क्या पता चलता है? His innocence regarding Wickham situation. तो उस लेटर से जो डार्सी ने एलिजाबेथ को दिया था उससे उनको पता चलता है कि विकम ने डार्सी के ऊपर जितने भी एलिगेशंस लगाए हैं वो सारे रॉन्ग हैं. हु डज एलिजाबेथ बिलीव इज प्राइमरली रिस्पॉन्सिबल फॉर बिंगलेस लैक ऑफ अटेंशन टू जेन. एलिजाबेथ किस को दोषी मानती हैं जिसकी वजह से बिंगले का जो है लैक ऑफ अटेंशन है जेन के प्रति. तो मानती हैं इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कैरोलिन को जो कि मिस्टर बिंगले की सिस्टर हैं, क्योंकि वो चाहती हैं कि मिस्टर बिंगले की मैरिज जॉर्जियाना डार्सी के साथ हो जाए. नेक्स्ट, हु सेड हैप्पीनेस इन मैरिज इज एंटायरली अ मैटर ऑफ चांस. दिस इज अ स्टेटमेंट ऑफ चार्लोट लुकास. हु सेड आई हैव बीन मेडिटेटिंग ऑन द वेरी ग्रेट प्लेजर विद अ पेयर ऑफ फाइन आईज इन द फेस ऑफ अ प्रिटी वुमेन कैन विस्टो. दिस इज स्टेटमेंट ऑफ डार्सी. Next, who said 10,000 a year? Oh Lord, what will become of me? I shall go distracted. This is a statement of Mrs. Bennet. और ये statement उन्होंने दिया था जब उन्हें पता चलता है कि उनकी जो भी property है वो Mr. Collins को मिलने वाली है. Whose visit makes Darcy hope that Elizabeth might accept his proposal of marriage? And this is Lady Catherine. Wickham claimed that Darcy denied him the living of which profession? A clergyman. Next, where do Bennets live? Bennets कहाँ रहते थे? They live in Hertfordshire. What is the name of the Bennet estate? Bennet estate का name क्या है? It is Longbourn. With whom does Lydia go to Brighton? Lydia किसके साथ Brighton जाती है? She goes to Brighton with Mrs. Foster. Mrs. Foster के साथ जाती है वो. Who is the governess who betrays Georgiana Darcy? Miss Young. What is Mr. Gardiner's profession? Mr. Gardiner Mrs. Bennet ke brother hain and he is a merchant. What feature initially attracts Darcy to Elizabeth? Elizabeth ka kaun sa feature Darcy ko sabse pehle attract karta hai? And answer is her eyes. Why doesn't Bingley visit Jane while she is in London? मिस्टर बिंगले जेन से मिलने के लिए लंदन में क्यों नहीं आते हैं? बिकॉज ही डजंट नो दैट शी इज़ देयर. क्योंकि वो नहीं जानते हैं कि जेन भी लंदन में हैं. वॉट इज़ द नेम ऑफ द इस्टेट बिंगले रेंट. मिस्टर बिंगले ने जिस इस्टेट को रेंट पे लिया हुआ है उसका नेम है नीदरफील्ड पार्क. विच ऑफ द बेनेट सिस्टर्स डिसलाइक सोशल इवेंट्स. बेनेट सिस्टर्स में से किसको सोशल इवेंट्स पसंद नहीं है? ये हैं मैरी जो कि थर्ड नंबर की हैं. Where do Lydia and Wickham go when they run off from Brighton? Brighton से भागकर Lydia और Wickham कहाँ चले जाते हैं? They go to London. Why does Wickham flee from Brighton? Wickham London से Wickham जो है वो Brighton से क्यों भाग जाता है? क्योंकि he has accumulated over 1,000 pounds gambling debts. उसके ऊपर लगभग 1,000 pounds का जो है gambling debt हो चुका है इसलिए. Why does Charlotte marry Mr. Collins? Charlotte Mr. Collins से marriage क्यों करती है? For financial security. Whom does Caroline want Mr. Bingley to marry? Caroline चाहती हैं कि Mr. Bingley Georgiana Darcy के साथ शादी कर लें. How many daughters do the Bennet have? Bennet family में 5 daughters हैं. सबसे बड़ी हैं Jane, then Elizabeth, Mary, Kitty and Lydia. Which daughter is Mrs. Bennet's favorite? Mrs. Bennet की favorite है Lydia. Who said it is a truth universally acknowledged that a single man in possession of a good fortune must be in want of a wife? This is a statement of Elizabeth.
Why does Jane's visit to the Bingleys end up lasting for days? Miss Jane बिंगले के घर जाती हैं तो उनका जो स्टे है वो थोड़ा लंबा क्यों हो जाता है? बिकॉज शी गेट सोक्ड इन अ रेनस्टॉर्म एंड बिकम्स इल, क्योंकि रास्ते में वो बारिश में भीग जाती है और जिसकी वजह से उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है. सो शी हैज़ टू स्टे फॉर लॉन्ग. वॉट डज इट मीन दैट मिस्टर बैंडिस प्रॉपर्टी इज इंटेल्ड? इसका मीन है कि इट कैन ओनली बी इनहेरिटेड बाय अ मेल, उनकी प्रॉपर्टी सिर्फ एक मेल को ही मेल के द्वारा ही इनहेरिटेड की जा सकती है. और उनके पास कोई भी बेटा नहीं था क्योंकि उनके पास पांचों बेटियां थीं, डॉटर्स थी उनके पास फाइव, इसीलिए उनकी प्रॉपर्टी जो है उनके एक डिस्टेंट कज़न मिस्टर कॉलिंस को दी जा रही है. वेयर डू द विंगलेज एंड डार्सी गो फॉर द विंटर? मिस्टर विंगले एंड डार्सी विंटर में कहाँ चले जाते हैं? फ्रेंड दे गो टू लंदन. इन मार्च एलिजाबेथ गोज़ टू विजिट, मार्च में एलिजाबेथ कहाँ जाती है विजिट के लिए? तो वो चार्लोट लुकास के घर कैंट में जाती है. वेयर डज लीडिया स्पेंड द समर एंड वाई? लीडिया अपनी समर कहाँ स्पेंड करती है और क्यों? तो वो अपनी समर ब्राइटन में स्पेंड करती है, और ब्राइटन में जो था ये मिलिशिया रेजिमेंट के नज़दीक था. और दिस इज़ ऑल्सो मैंसन इन दिस नोवेल दैट शी लाइक्स टू फ्लर्ट विद द सोल्जर्स. हु सर्चेज लीडिया आफ्टर मिस्टर बैनेट रिटर्न्स होम इन डिफीट? लीडिया जब विकम के साथ घर से भाग जाती है तो मिस्टर बेनेट उसे ढूंढने जाते हैं, लेकिन वो नहीं ढूंढ पाते हैं और वो वापस आ जाते हैं. तो मिस्टर बेनेट जब घर आ जाते हैं तो उनके बाद फिर से उसे ढूंढने जाते हैं मिस्टर गार्डनर, हु इज़ प्रेगनेंट बाय द एंड ऑफ द नोवेल. नोवेल के एंड तक हम देखते हैं एक कैरेक्टर है जो प्रेगनेंट है, एंड शी इज़ चार्लोट लुकास. हु इज़ द पेट्रोनेस ऑफ मिस्टर कॉलिंस? मिस्टर कॉलिंस की पेट्रोनेस है लेडी कैथरीन. हाउ ऑफन डज मिस्टर डार्सी कॉल एलिजाबेथ बाय हर फर्स्ट नेम? एलिजाबेथ को डार्सी ने नोवेल में उसके नेम से टू टाइम्स बुलाया है. हाउ मनी डेज चार्लोट टेक टू आंसर कॉलिंस? जब कॉलिंस ने चार्लोट को प्रपोज़ किया था मैरिज के लिए तो उसने कितना टाइम लगाया था? लेस देन थ्री डेज. नेक्स्ट, वेयर डू विकम एंड लीडिया गो टू लिव एट द एंड ऑफ द नोवेल? नोवेल के एंड में हम देखते हैं कि विकम और लीडिया कहीं जा रहे हैं और वो जाते हैं न्यू कैसल में रहने के लिए. हु इज़ बेनेट्स हाउस कीपर? इट इज़ हिल. वेयर डज जॉर्जियाना ऑलमोस्ट इलोव विद विकम? आंसर इज जेम्सटेक. हु सेट अ लेडीज इमेजिनेशन इज़ वेरी रैपिड, इट जम्प्स फ्रॉम एडमिरेशन टू लव, फ्रॉम लव टू मैट्रिमनी इन अ मोमेंट? दिस इज अ स्टेटमेंट ऑफ टार्सी. हु सेट एन अनहैप्पी आल्टरनेटिव इज़ बिफोर यू, योर मदर विल never see you again if you do not marry Mr. Collins and I will never see you again if you do. ये एक बहुत ही इमोशनल सिचुएशन है नोवेल के अंदर. जब मिसेस बेनेट एलिजाबेथ को फोर्स करती हैं कि वो मिस्टर कॉलिंस के साथ शादी कर लें क्योंकि उनकी पूरी प्रॉपर्टी के मालिक वही बनने वाले हैं, लेकिन मिस्टर कॉलिंस जो हैं ही इज़ अ फुलिश मैन और वो एलिजाबेथ को डिज़र्व नहीं करते. उनके फादर मिस्टर बेनेट इस बात को अच्छी तरीके से जानते हैं. तो इस सिचुएशन में वो ये बात जो है एलिजाबेथ को बोलते हैं कि देखो तुम्हारे सामने एक अनहैप्पी अल्टरनेटिव है, अगर तुम मिस्टर कॉलिंस से शादी नहीं करती हो तो तुम्हारी मदर तुम्हारा फेस कभी नहीं देखेंगी, लेकिन अगर तुमने ऐसा किया तो मैं कभी तुम्हारा फेस नहीं देखूँगा, क्योंकि वो नहीं चाहते कि उनकी इंटेलिजेंट डॉटर एक सिली पर्सन से शादी करे. Who said loss of virtue in a female is irretrievable, that one false step involves her in endless ruin? This is a statement of Mary. Who does Mr. Bennet like most? Mr. Bennet सबसे ज़्यादा किसे पसंद करते हैं? Elizabeth. Which one of the Bennet sisters is favorite of Jane Austen? Answer is Elizabeth. What area does Elizabeth visit with her aunt and uncle? She visits Derbyshire. What is Mr. Collins' reason to marry Elizabeth? Mr. Collins ka reason kya tha Elizabeth se marriage karne ke liye? Wo kyun chahte the karna? He thinks it's the right thing for every clergyman in easy circumstances to set the example of matrimony in his parish. Next, what phrase does Mr. Darcy use in the chapter in which he proposes?
जिस चैप्टर में मिस्टर डार्सी ने एलिजाबेथ को प्रपोज किया है, कौन सा फ्रेज वो यूज़ करते हैं उनके लिए, तो वो उसको बोलते हैं डियरेस्ट लवलीएस्ट एलिजाबेथ। हाउ मेनी वेनेट सिस्टर्स गॉट मैरिड बाय द एंड ऑफ द नोवेल, नोवेल के एंड तक कितनी वेनेट सिस्टर्स की मैरिज हो जाती है? आंसर 3। द फर्स्ट वन इज़ जेन एंड मिस्टर बिंगले, सेकेंड एलिजाबेथ एंड मिस्टर डार्सी, एंड थर्ड इज़ लीडिया एंड मिस्टर विकम। द नोवेल वॉज पब्लिश्ड इन 1813। हु इज़ द राइटर ऑफ द नोवेल? जेन आस्टन। जेन आस्टन वॉज बॉर्न इन द ईयर 1775। जेन आस्टन डाइड इन द ईयर 1817। हु इज़ नॉट द डॉटर ऑफ मिस्टर एंड मिसिज बेनेट? मिस्टर एंड मिसिज बेनेट की डॉटर कौन नहीं है? चार्लोट ल्यूकास, क्योंकि चार्लोट ल्यूकास जो है वो एलिजाबेथ की फ्रेंड हैं, वो ल्यूकास फैमिली से रिलेट करती हैं। नीदरफील्ड पार्क इज़ नियर, नीदरफील्ड जो पार्क है वो लॉन्गबोर्न के नज़दीक है। हु कम्स टू सेटल डाउन एट नीदरफील्ड? नीदरफील्ड में रहने के लिए कौन आता है? मिस्टर बिंगले आते हैं। वेयर डज मिस्टर एंड मिसिस फिलिप फ्लिप? मिस्टर एंड मिसिस फिलिप कहाँ रहते हैं? तो वो रहते हैं मैरिटन में। हाउ वॉज मिसिस फिलिप रिलेटेड टू मिसिस बेनेट? मिसिस फिलिप मिसिस बेनेट से किस तरह से रिलेट हैं? वो उनकी सिस्टर हैं, मिसिस बेनेट की सिस्टर हैं मिसिस फिलिप। हु इज़ द हीरो ऑफ द नोबेल? डार्सी। वेयर डज डार्सी फर्स्ट अपीयर ऑन द सीन? पहली बार डार्सी को हम नोबेल में कहाँ देखते हैं? तो हम उन्हें देखेंगे एट द बॉल हेल्ड एट मैरिटन, मैरिटन में जो बॉल पार्टी का आयोजन हुआ है वहाँ पर देखते हैं। हाउ डार्सी डिस्क्राइब्स एलिजाबेथ टू मिस्टर बिंगले? एलिजाबेथ से फर्स्ट टाइम मिलने के बाद डार्सी मिस्टर बिंगले को किस तरह से उसका डिस्क्रिप्शन देता है? तो वो कहता है शी इज़ टॉलरेबल। हु इज़ द ओनर ऑफ पेम्बरले इस्टेट? पेम्बरले इस्टेट के ओनर हैं डार्सी। एलिजाबेथ हैव फोर सिस्टर्स। हु प्लेज प्रोमिनेंट रोल इन द मैरिज ऑफ लीडिया एंड विकम? लीडिया और विकम की मैरिज कराने में प्रोमिनेंट रोल किसका था? तो वो था डार्सी का। शी इज़ टॉलरेबल बट नॉट हैंडसम इनफ टू टेम्प्ट मी। हु सेज दिस इज़ अ स्टेटमेंट ऑफ डार्सी। प्राइड एंड प्रेजुडाइस वॉज प्रॉबेबली रिटन बिटवीन अक्टूबर 1796 एंड अगस्त 1797। द ओरिजिनल टाइटल ऑफ द नोवेल इज फर्स्ट इम्प्रेशन। यस, सबसे पहले इसका जो टाइटल था वो फर्स्ट इम्प्रेशन रखा गया था, लेकिन बाद में इसे चेंज करके प्राइड एंड प्रेजुडाइस कर दिया गया। क्रॉस कंपेयर द क्राफ्टमैनशिप ऑफ प्राइड एंड प्रेजुडाइस टू दैट ऑफ शेक्सपियर्स। अगर हम इसकी क्राफ्टमैनशिप की बात करें तो प्राइड एंड प्रेजुडाइस का जो कंपैरिजन है वो शेक्सपियर के मच एडो अबाउट नथिंग से किया जा सकता है। जेन बेनेट इज बेनेट्स एल्डेस्ट डॉटर। जेन बेनेट जो है वो बेनेट फैमिली की सबसे बड़ी डॉटर है। एलिजाबेथ इज 22 ईयर्स ओल्ड। मैरी इज द थर्ड डॉटर ऑफ बेनेट्स फैमिली। मैरी जो है वो थर्ड डॉटर है। मिस्टर कॉलिन्स जो है वो एक डिस्टेंट कज़न है मिस्टर बेनेट के। लेडी कैथरीन इज डार्सीज आंट। कैरोलिन इज मिस्टर बिंगलेज सिस्टर। फर्स्ट ऑफ ऑल मिस्टर कॉलिन्स प्रपोजेज टू ब्लैंक बट शी रिफ्यूजेज। सबसे पहले कॉलिन्स ने मैरिज के लिए किसे प्रपोज किया था लेकिन उसने इनकार कर दिया, तो वो थी एलिजाबेथ। चार्लोट लुकास से पहले उन्होंने एलिजाबेथ को प्रपोज किया था मैरिज के लिए। फॉर हर नोवेल जेन आस्टन टेक्स थ्री और फोर फैमिलीज ऑफ अ विलेज। इन द फैमिली ऑफ जेन आस्टन देयर वर सिक्स बॉयज एंड टू गर्ल्स। जेन आस्टन की फैमिली में सिक्स बॉयज और टू गर्ल्स थी और जेन आस्टन उसमें सेवेंथ नंबर की थी। जेन आस्टन इज अ नोवेलिस्ट हु इज फेमस फॉर हर आंसर इज आयरनी कॉमन विजन। हु कॉल्ड प्राइड एंड प्रेजुडाइस चार्मिंग बुक एंड वेल कनेक्टेड बुक? सोमरसेट मॉगम। हाउ मेनी एक्ट्स आर देयर इन द नोवेल प्राइड एंड प्रेजुडाइस? फ्रेंड्स दे आर फाइव एक्ट्स। हु इज विलेन इन द नोवेल प्राइड एंड प्रेजुडाइस? विकम। वॉट इज़ द एम ऑफ मिसिज बेनेट? मिसिज बेनेट का एम क्या है? हम जब भी नोवेल को पढ़ना शुरू करते हैं तो हम स्टार्टिंग से ही देखते हैं कि मिसिज बेनेट हैं उनका एम सिर्फ इतना है कि वो अपनी पाँचों बेटियों की शादी जल्द से जल्द करा दें। टू गेट हर फाइव डॉटर्स मैरिड वेरी सून। हु डज नॉट फील प्लेजर वैन हर हजबेंड पासिस फुलिश रिमार्क्स बिकॉज ही वॉज अ फुलिश मैन? फ्रेंड दिस इज चार्लोट लुकास। वैन डार्सी सी एलिजाबेथ फर्स्ट ऑफ ऑल वॉट डज ही कमेंट? ही कमेंट
She is not so beautiful that she may attract me. Next, who was attracted towards the gentle behavior of Bingley? Mr. Bingley ka gentle behavior ki taraf kaun attract hota hai? To Jane Bennett attract hoti hain. The title Pride and Prejudice stands for the nature of Darcy's pride and Elizabeth's prejudice against Darcy. Darcy ka pride aur Elizabeth ka jo prejudice tha, wo first time mein hi Darcy se milkar uske bare mein jo apna ek dharna bana leti hain, usse hi ye title inspired hai. What is the purpose of Wickham's marriage with Lydia? Wickham ki jo marriage hui thi Lydia ke sath, uska purpose kya tha? तो विकम का पर्पस था, ही वॉन्ट्स टू गेट ऑफ हिज डेट्स, उसके जितने भी कर्ज थे वो उनसे मुक्ति पाना चाहता था. हु पेड ऑफ द डेट्स ऑफ विकम, विकम के जो डेट्स थे उनको किसने चुकाया था? तो वो डार्सी ने. द मेन थीम ऑफ द नोवेल इज द सर्च फॉर हजबेंड्स फॉर द बेनेट डॉटर्स. हु डोमिनेट्स द नोवेल विच शोज हिम चेंजिंग, ग्रोइंग एंड बिकमिंग डिफरेंट फ्रॉम वॉट ही वॉज इन बिगिनिंग? Darcy. Who was the happiest of all the characters in the novel? और वो हैं मिस्टर कॉलिन्स, वो पूरे टाइम हैप्पी हैप्पी रहते हैं. Who regarded मिस्टर कॉलिन्स? Conceited, pompous, narrow-minded, silly man. तो ये स्टेटमेंट है कॉलिन्स के लिए एलिजाबेथ का. What is the another name of Kitty? Kitty जो है फोर्थ बेनेट डॉटर हैं और इनका Kitty जो है ये निक नेम है और दूसरा नेम है इनका कैथरीन. कैथरीन नाम के दो कैरेक्टर हैं इस नोवेल में. एक तो लेडी कैथरीन है जो मिस्टर कॉलिन्स की पैट्रोनेस हैं और मिस्टर डार्सी की आंट हैं, और दूसरी कैथरीन है किटी. हु रोट अ मेमोर ऑफ जेन आस्टन? आंसर इज हर नेफ्यू जेम्स एडवर्ड आस्टन. हु रोट द बायोग्राफी ऑफ जेन आस्टन? विलियम आस्टन लीग एंड रिचर्ड आर्थर आस्टन लीग. जेन आस्टन बिलोंग्स टू 19th सेंचुरी. विच नोवेल ऑफ जेन आस्टन वर पब्लिश्ड पॉस्थमसली? कौन से नोवेल जेन आस्टन की डेथ के बाद पब्लिश हुए थे? देवर पर्सुएशन एंड नॉर्थहैंगर एबी. प्राइड एंड प्रेजुडाइस वॉज पब्लिश्ड आफ्टर ब्लैंक ऑफ इट्स कंपोजिशन. प्राइड एंड प्रेजुडाइस की कंपोजिशन के लगभग 16 ईयर्स के बाद इसको पब्लिश किया गया था. प्राइड एंड प्रेजुडाइस इज सपोजली बेस्ड ऑन फैनी बर्नीज. आंसर इज सिसिलिया. फैनी बर्नी एक राइटर हैं, उनका एक नोवेल है सिसिलिया, और प्राइड एंड प्रेजुडाइस जो है उससे उस पर बेस्ड है, या हम कह सकते हैं उससे इंस्पायर्ड है. विच नोवेल इज फेवरेट ऑफ जेन आस्टन? जेन आस्टन का फेवरेट नोवेल है प्राइड एंड प्रेजुडाइस. He is Darcy's best friend and brother of Caroline Bingley and Mrs. Hurst. He is down to earth. He is humble and modest. He is. Friends, Mrs. Hurst जो हैं वो Mr. Bingley की elder sister हैं और Caroline उनकी younger sister हैं. और इस question का answer है Charles Bingley. I hope ये 100 questions आपको अच्छे से समझ आए होंगे. So friends, thanks for watching, and if you like this, please like, share and subscribe. Thank you.